व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शिरीष व्लॉग्स। आज मैं बात करने वाला हूँ मेरे नए फ्रेंड की। इसके पीछे स्टोरी है तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बट ये फ्रेंड दिखाया, उसको अभी हम लोग खेलने के लिए एक स्पॉट पे आया है। मैं दिखाता हूँ पीछे। तो फिलहाल तो मैं उसको नीचे छोड़ता हूँ तो वो खेलते रहे और मैं इसकी स्टोरी बताता हूँ क्या चीज़ है। जैसे आपने देखा वो अभी खेल रहा है बट हम लोग बातें करते हैं। सो ऐसा है कि वो जो छोटा डॉगी है उसका नाम है डॉलर और उसका ऑनर मैं नहीं, ये है। कैसे तो मैं बताता हूँ। जैसे उत्तराखंड की ट्रिप आपने मेरी ना देखी हो तो प्लीज़ आई बटन पे देखना। उत्तराखंड के बाद जब मैं आया और जैसे ऑफिस जाता था तो रूटीन में मैं इसको दिखता था, एक जो छोटा कुत्ता है उसके साथ खेलते हुए। तो 5-6 दिन हुए, बाद में मैंने उसको पूछा कि ये कुत्ते के साथ रोज़ खेलता है तो कहाँ का है ये कुत्ता। तो उसने जैसे बताया कि अपना स्ट्रीट डॉग है, वो वही है। तो मैंने बोला तू रोज़ खिलाता है? तो बोलते हैं हाँ रोज़ खिलाता है। तो वैसे हमारी बाद में 5-6 दिन और गए। फिर बाद मैंने बात की कि तो उसने मेरे साथ ये शेयर किया कि एक्चुअली ये कुत्ता वो एडॉप्ट कर रहा है। तो बोला भाई तेरे को ये शौक कहाँ से निकला ऐसा एडॉप्ट करने का, घर वाले मानेंगे? तो बोलता है भाई ऐसा है कि अपना ये स्ट्रीट डॉग है बट उसके पीछे एक स्टोरी है। ना स्टोरी? अबे तू इतना छोटा है, तू क्या स्टोरी देखा? फिर भी बोला चल बोल, सुन लेता हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है। तो बट उसने जो स्टोरी सुनाई वो थोड़ी बोलते ना एकदम सेंसिटिव वाली है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जैसे आपको पता हो तो कुत्ते लोग जब भी बच्चे देते तो 6 से 8 या 10 ऐसे देते हैं, तो वैसे ही सब साथ में दिए थे। बट एक हादसा हो गया कि जो ये डॉगी डॉलर की जो मम्मी थी वो ट्रक के नीचे आके एक्सपायर हो गई। देन फिर उसके जो भाई बहन जो भी थे 2-3 दिन बीतते जाते थे और बाद में एक एक करके जैसे कोई गाड़ी के नीचे आ जाता था, कोई हेल्थ अच्छी नहीं होती थी तो सर्कमस्टेंस की वजह से मर जाते थे। तो फिर ये दिखते रहता था बट बाद में उसको थोड़ी सिंपैथी आई तो कुत्ता ये लेके गया। फिर अपने साथ पहले खिलाया ये वो, फिर घर वालों से कंसल्ट किया तो घर वालों ने बोला पहले जा डॉक्टर को दिखा। तो ये डॉक्टर को भी दिखाया। तो फिर डॉक्टर को दिखाने के बाद डॉक्टर ने एक चीज़ बोला, आप कब तक इसकी मदद करोगे? 2-3 दिन, 4 दिन, 5 दिन बाद में कैसा? तो फिर ये घर पे आया। घर पे आने के बाद इसने वो बात थोड़ी दिल पे ले ली। फिर दिमाग से इसने सोचा, फिर बात करते रहा सब लोगों से कि ऐसा ऐसा बोला तो अभी ये कुत्ते को मैं नीचे कैसे रखूँ। तो फिर इसने डिसाइड किया अडॉप्ट कर लो। फिर ऐसे मुझे सब ये बताया। फिर बोला तो अडॉप्ट क्यों, तू नीचे रख ना, खाना पीना खिला, ये कर वो कर। बोलता नहीं, जो नीचे के जो छोटे मोटे बच्चे ना उसके साथ खेलते बाद में उसको हर्ट करते हैं। और कैसा एकदम जैसे आप देख पा रहे हो 3 महीने का ही है, क्योंकि मैं तो 15 दिन से जानता हूँ बट वो 3 महीने का ही है। तो कैसे छोटे छोटे बच्चे उसके साथ अपनी इंजॉयमेंट के लिए खेलते हैं, बाद में उसको हर्ट करते हैं। देन फिर वो इतना छोटा है कि छोटी छोटी आवाज़ से भी डरता है। देन फिर जैसे मुंबई वाले लोग हो या इंडिया वाले लोग हो तो आपको एग्जैक्ट पता रहेगा कि रोड पे आजकल कितने काम चल रहे हैं। तो उसकी वजह से ना सब कुत्ते डरते हैं बट मेरा वाला जो डॉलर है वो कुछ ज़्यादा डर रहा है। तो उस हिसाब से इसने डिसाइड किया, फैमिली से भी बात की तो बोला कि नहीं जो भी ये प्रोसीजर करते हैं और बाद में ये डॉगी को अडॉप्ट कर लेते हैं। तो फिर ये सुन के मैं तो स्पीचलेस हो गया, कुछ बोल नहीं पाया। बट अभी बोलना चाहता हूँ, प्राउड ऑफ यू। अब इसका इंट्रोडक्शन देता हूँ। ये इसका नाम ओम है और मेरे कॉम्प्लेक्स में ही रहता है, इसके लिए मैं इसको जानता हूँ। और बाद में हम लोग की ऐसे कॉन्वर्सेशन हुई। तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा नहीं बट थोड़ा बहुत, क्योंकि डॉलर और ओम की वजह से ये मेरा व्लॉग बन रहा है, स्पेशल व्लॉग है डॉग के लिए। तो मैं चाहता हूँ कि ओम कुछ बोले। तो मैं जब फर्स्ट टाइम मैंने देखा था डॉलर को तो वो कुछ बच्चे लोग के साथ ऐसा बैठा था। तो मैं मेरे फ्रेंड्स के साथ हम लोग जैसे नॉर्मली हैंग आउट करते हैं वैसे हैंग आउट कर रहे थे। एंड फिर हम लोग ने देखा कि यार मतलब ये बच्चे लोग इसको मार रहे, मतलब परेशान कर रहे थे। और वो फिर थोड़ा साइड में से डर के जाके बैठ गया। तो फिर मैंने बोला कि ये क्या चल रहा है। तो फिर मैं गया उधर में जाके देखा तो पता चला कि इसका कोई नहीं, आगे पीछे इसको कोई रखने वाला नहीं है। सो फिर मैंने सोचा कि चल देखते कुछ तो रहेगा, कोई तो रहेगा ना। फिर मैंने थोड़ा बातचीत की, थोड़ा बात किया, मतलब उधर ग्राउंड फ्लोर में एक आंटी रहती उनसे बात किया।
तो फिर जाके पता चला कि इसके सच्ची में आगे पीछे कोई नहीं है, इसकी मॉम की डेथ हो गई एंड जो ब्रदर सिस्टर जो और भी थे वो लोग भी सब मतलब मर गए। तो उसके बाद हम लोग ने क्या किया, मैंने सोचा कि चल इसको 2-4 दिन अपने पास रख लेता हूँ, देखते मतलब कैसे रहता है। तो मैंने इसको 4 दिन घर पे रखा अपने। उसके बाद मैंने थोड़े फ्रेंड्स लोग ने हम लोगों ने डिसाइड किया कि चल इसको वैक्सीनेशन दे देते। तो हम लोगों ने सबने पैसे इकट्ठा किए और हम लोग गए डॉक्टर के पास। हम लोग गए डॉक्टर ने बोला कि चल सही है, तू काम अच्छा कर रहा है, पर तू कैसे कि इसको छोड़ देगा ना तो मतलब नहीं है वैसे तो वैक्सीनेशन का, बट ठीक है फिर भी हम तेरे को दे देते हो। तो मैंने बोला कि छोड़ देगा मतलब वैसे अच्छा तो नहीं लगता ना सुनने के लिए। तो फिर मैंने बोला कि चलो अभी देखते। फिर मैं तभी वैक्सीनेशन मैंने नहीं कराया। फिर मैं घर पे आ गया, मैंने 2 दिन सोचा कि क्या करना है कैसे करना है। फिर मैंने सोचा, उसके बाद मैंने सोचा कि नहीं यार अब इसको अडॉप्ट कर ही लेता हूँ। तो फिर मैंने इसको वैक्सीनेशन के लिए लेके गया, डॉक्टर को बोला कि हाँ भाई मैं इसको अडॉप्ट कर रहा हूँ, मैं इसको रख रहा हूँ घर पे। फिर हम लोग ने सब कुछ इसका वेट सब कुछ वैक्सीनेशन दिलाया। उसके थोड़े टाइम बाद हम लोग ने बाद में बात की, जैसे कि आपने सुना शिरीष भाई ने बोला, हमने बात की। उसके बाद ये अभी व्लॉग चल रहा है। ये व्लॉग बनाने का मतलब ये है कि जो भी मतलब इंसान को तो हर कोई हेल्प करता ही है, उसके लिए मंदिर भी है, सब लोग उसके रिलेटिव है या गार्डियंस रहते हैं, जाते हैं बातचीत करते हैं, डोनेशन के लिए डोर टू डोर जाते हैं, कॉल्स करते हैं, आजकल सब कुछ है। बट जो बिना बोले वाला जानवर रहता है, जैसे डॉग हो गया, कैट हो गया, ऐसे बहुत सारे जानवर है जो अपनी हेल्प के लिए भी किसी को बोल नहीं सकते कि भाई हेल्प करो या खाना खिलाओ। क्योंकि आजकल आपने देखा रहेगा कि शायद मैंने देखा है कि बहुत कम जन रह गए वही हेल्प करते हैं, अदरवाइज तो कोई हेल्प ही नहीं करता। तो इसके लिए मुझे ये व्लॉग स्पेशल बनाना पड़ा कि ऐसे लोगों को सैल्यूट है। और ओम को मैं मोटिवेट करना चाह रहा था और इस व्लॉग के थ्रू सबको बताना चाहता था कि ये एक छोटे कॉलेज जाने वाला स्टूडेंट है, उसने ये बड़ा काम किया। सो प्राउड ऑफ यू ओम। बातचीत तो बहुत हो गई, अब ये डॉलर खेल रहा है, उसके शॉर्ट्स दिखा देता हूँ। गाइस डॉलर के साथ घूमते घूमते तो रात हो गई और बैक टू होम अभी जाना पड़ेगा। वो भी खेलते खेलते थक गया है, उसको भी थोड़ा कुछ खाना दिया, पानी पीना था तो पानी पिलाया। उसको खेल के मज़ा आया। बोलते ना दिमाग में जो मुंबई सिटी की उसकी जो ट्रैफिक की ठाटा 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 आवाज़ थी सब निकल गई।
फ्री होके मस्त खेल रहा था। उसको देखने में भी इतना मज़ा आ रहा था, और आपने तो जैसे वीडियो में देखा ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, एंड इफ यू नॉट सब्सक्राइब तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, क्योंकि ऐसे ऐसे मैं नए वीडियो बनाते रहता हूँ। तो वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो, टिल देन थिंक गुड, डू गुड, फील गुड, बूम।